जुगनू का रहस्य। दिया और आकाश शाम को बगीचे में खेल रहे थे। सूरज डूब रहा था और आसमान में तारे टिमटिमाने लगे थे। तभी उन्होंने कुछ अद्भुत देखा। छोटी छोटी हरी बत्तियां हवा में नाच रही थीं। ये तो नन्ही परियां हैं, दिया खुशी से चिल्लाई। देखो, उनके पास अपनी लालटेन है। आकाश ने कहा, नहीं, ये टूटते हुए तारे हैं जो हमारे बगीचे में गिर गए हैं। वे एक जुगनू को पकड़ने का फैसला करते हैं। आकाश धीरे से अपने हाथों को बढ़ाता है और एक जुगनू को एक कांच के जार में बंद कर लेता है। वे जार के अंदर रोशनी को टिमटिमाते हुए देखते हैं। चलो दादी को दिखाते हैं। वे उत्साह से घर के अंदर भागे। दादी दादी, देखो हमने क्या पकड़ा। क्या ये जादू है? दिया ने हाँफते हुए पूछा। दादी मुस्कुराईं। उन्होंने जार अपने हाथ में लिया और उसे गौर से देखा। नहीं मेरे बच्चों, उन्होंने धीरे से कहा, ये जादू नहीं है, ये विज्ञान है। दादी ने समझाया, जुगनू के शरीर में एक खास तरह का रसायन होता है, इसे ल्यूसीफेरिन कहते हैं। जब ये रसायन एक और चीज़ जिसे ल्यूसीफरेज कहते हैं और हवा की ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो ये एक ठंडी रोशनी बनाता है। इसे जीव दीप्ति कहते हैं। आकाश ने पूछा, लेकिन वे ऐसा क्यों करते हैं? दादी ने जवाब दिया, यह उनका बात करने का तरीका है। वे अपनी रोशनी से अंधेरे में अपने दोस्तों को बुलाते हैं और रास्ता खोजते हैं। दिया और आकाश हैरान थे। ये जादू से भी बेहतर था। ये प्रकृति का अपना अद्भुत विज्ञान था। उन्होंने जार को धीरे से खोला और जुगनू को आज़ाद कर दिया। उन्होंने उसे उड़कर अपने दोस्तों के पास जाते हुए देखा जो अपनी वैज्ञानिक रोशनी से रात को रोशन कर रहे थे।